हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। मैं बहुत अच्छा हूँ, आप लोग भी अच्छे होंगे। तो आज से मैं मेरा छोटा सा इलायची का फार्म में आया हूँ कि आज से मैं यहाँ पर इलायची निकाल रहा हूँ। तो मेरा 2024 का कितने केजी इलायची निकलेगा, तो वो जानने के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो 2-3 दिन में जान जाएगा, क्योंकि सबसे पहले आपके फोन में होगा मेरा भी। तो आज हम दो भाई मिलके इधर इलायची टिप रहे हैं। इसको ये 2 बोरी निकाल दिए हम लोगों ने। तो ये इलायची लेके हम लोग घर आ गए और घर आने के बाद ये इलायची इतना हुआ। मैं मिलूंगा आप लोगों से दोस्तों अगले वीडियो में। बाय।